I was having my dinner at the fourth floor when it all happened, and the intensity was so high. It felt like something is shaking very rapidly, and the sound of rattle still haunting my ears right now. I was scared. I was literally shocked that I have witnessed that thing first time in my life, and I was thinking to I just want to get outside of this building as soon as possible. ख़वातीन तो अल्लाह को याद कर रही थी और जो मर्द थे वो तो बहुत ही तेज़ भाग रहे थे, तो उनको तो वो किसी को नहीं देख रहे थे लगते हुए, मतलब कि बच्चे काफ़ी पाँव में गिरे हुए थे कुछ बच्चे, और जो औरतें थी वो भी गिर रही थी, जो बुज़ुर्ग और ख़वातीन थी वो भी गिर रही थी। तो मतलब कि काफ़ी एक एमरजेंसी वाला जो वे था वो तो काफ़ी भर चुका था, उसके ऊपर तो कुछ किसी को समझ भी नहीं लग रही थी कि क्या करें। तो बस अचानक से ज़मीन ऐसे लगा कि कपकपा रही है। मुझे तो ये फील हुआ कि जैसे मुझे ही चक्कर आए हैं, कुछ समझ नहीं लगी। लेकिन उसके बाद जब हमारे ऊपर के रॉड हिले हैं तो उससे हमें फील हुआ कि नहीं, ये ज़लज़ला ही है। हम दर्जियों का काम करते हैं PWD मरकज़ में, तो ज़लज़ला बहुत शदीद आया। हम काम कर रहे थे, दर्जियों का गैलरी में बैठे थे बेसमेंट में। जैसे ही शदीद ज़लज़ला आया तो हम तो डर से बाहर ही भाग आए और कलमे का विर्द करते रहे।